एक बूढ़े दादाजी साइकिल पर अंडा लेके जा रहे थे, तभी एक बड़ा सा चिड़िया उनका सब अंडा गिरा देती है। तब ये दादाजी बहुत ही जोर जोर से रोने लगते हैं और तभी एक छोटा सा चिड़िया उनका मदद करने के लिए आता है और वो चिड़िया दादाजी को रोने के लिए मना करती है। और उसके बाद ये चिड़िया एक बड़ा पोल्ट्री फार्म में जाती है और एक बड़ा सा मुर्गी से मदद मांगती है कि उसको थोड़ा सा अंडा दे दे। और उसके बाद ये चिड़िया उस मुर्गी से बहुत सारा अंडा लेकर आती है और उसके बाद ये चिड़िया सारे अंडे लेकर उस दादाजी को दे देती है और उसके बाद ये दादाजी बहुत ही खुश होकर वहाँ से चले जाते हैं। लेकिन दोस्तों उसके बाद ये चिड़िया बहुत ही जोर जोर से रोने लगती है क्योंकि आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किए हैं।